हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल डीके पाठशाला में स्वागत है। तो दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल देख लिया होगा, दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं जो आपका रेलवे एनटीपीसी के जो एग्जाम होने वाला है CB2 उसका दोस्तों पता होगा उसका आपको कि इसमें आपका एक दोस्तों आपको टाइपिंग टेस्ट होता है और एक दोस्तों आपको होता है साइको टेस्ट। तो उसमें दोस्तों बात करने वाले हैं कि कौन सी पोस्ट के लिए आपका टाइपिंग टेस्ट होगा और कौन सी पोस्ट के लिए आपका साइको टेस्ट होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों, पता होगा आपको टोटल मिलाकर आपके 13 पोस्ट हैं जो कि आपकी 5 लेवल में डिवाइड हैं। पहले तो हम बात करते हैं जूनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट की, जो कि दोस्तों आपके लेवल 2 की पोस्ट है। इसमें देखिए दोस्तों, जो फर्स्ट से CBT यानी CBT 1 तो दोस्तों सभी में आपका कॉमन ही है 13 पोस्ट में, ठीक है। लेकिन जो सेकंड स्टेज CBT है वो दोस्तों आपका जितनी भी मतलब लेवल 2 की पोस्ट हैं उन सभी में आपका कॉमन होगा। ये चीज़ आपको पता ही होगी। अब देखिए दोस्तों, इसमें आपका टाइपिंग स्किल टेस्ट होगा। अगली पोस्ट आपकी आती है अकाउंट्स क्लर्क कम टाइपिस्ट, ये भी लेवल 2 की है। इसमें दोस्तों आपका टाइपिंग स्किल टेस्ट होगा। फिर है आपका जूनियर टाइम कीपर, ये भी आपकी लेवल 2 की पोस्ट है। इसमें भी दोस्तों आपका टाइपिंग स्किल टेस्ट होगा CBT 2 के बाद, लेकिन दोस्तों CBT 2 आपका सब में होगा, ठीक है। फिर है दोस्तों आपका ट्रांस क्लर्क, ये भी दोस्तों लेवल 2 की पोस्ट है, लेकिन दोस्तों इसमें आपका कोई भी टाइपिंग पोस्ट आपका नहीं है, यानी टाइपिंग टेस्ट इसमें आपका नहीं होगा, ठीक है। CBT 2 के बाद सीधा आपका मेडिकल होगा और फिर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। अगला दोस्तों आपका कॉमर्शियल कम टिकट क्लर्क, जो कि आपके लेवल 3 की पोस्ट है। यहाँ पर दोस्तों एक ही पोस्ट आपकी है लेवल 3 की ओनली, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों इसका लेवल 3 का अलग से आपका CBT 2 होगा और दोस्तों यहाँ पर भी आपका टाइपिंग टेस्ट नहीं होने वाला है। फिर है दोस्तों आपका ट्रैफिक असिस्टेंट, जो कि आपका लेवल 4 की पोस्ट है। इसके लिए दोस्तों अलग से आपका लेवल 4 का एग्जाम होगा CBT 2, ठीक है। और फिर दोस्तों इसमें आपका कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट है, यानी कि इसमें आपका साइको टेस्ट होने वाला है, साइको टेस्ट। अब देखिए दोस्तों, साइको टेस्ट में आपका क्या होता है, इसके लिए मैं अलग से वीडियो बना दूंगा, उसमें सारा कुछ बता दूंगा कि कौन कौन सा टेस्ट आपका होता है साइको टेस्ट के अंदर, ठीक है। अगला दोस्तों आपका लेवल 5 की पोस्ट है गुड्स गार्ड। इसमें दोस्तों आपका CBT तो होगा ही कॉमन लेवल 5 की सभी पोस्टों के लिए, लेकिन इसमें दोस्तों आपका टाइपिंग टेस्ट नहीं होगा और ना ही आपका साइको टेस्ट होगा। अगला आपका है सीनियर कमर्शियल कम टिकट क्लर्क, जो कि लेवल 5 की पोस्ट है आपकी। इसमें भी दोस्तों आप कोई आपका टेस्ट नहीं होने वाला CBT 2 के बाद। फिर दोस्तों अगला आपका आता है सीनियर क्लर्क कम टाइपिस्ट, जो कि आपके लेवल 5 की पोस्ट है ये भी। इसमें लेकिन दोस्तों आपका टाइपिंग स्किल टेस्ट होगा और साथ ही जूनियर अकाउंट असिस्टेंट कम टाइपिस्ट, ये भी लेवल 5 की पोस्ट है और इसमें भी दोस्तों आपका टाइपिंग स्किल टेस्ट होगा। और अगली पोस्ट है आपका सीनियर टाइम कीपर, जो कि लेवल 5 की है। इसमें भी दोस्तों आपका टाइपिंग स्किल टेस्ट होगा। यानी कि दोस्तों टोटल मिला के आपकी 6 पोस्ट ऐसी हैं जहाँ पर आपको टाइपिंग टेस्ट देना होगा, ठीक है। 3 आपकी लेवल 2 की हैं और 3 आपकी लेवल 5 की हैं, यानी लेवल 5 की। अब देखिए दोस्तों, इसमें टाइपिंग कितना होता है। अगर दोस्तों हम बात करें इंग्लिश टाइपिंग की, तो यहाँ पर दोस्तों इंग्लिश टाइपिंग में आपको 30 वर्ड पर मिनट टाइप करने होते हैं। और बात करें हिंदी टाइपिंग की, तो हिंदी में आपको 25 वर्ड पर मिनट। लेकिन दोस्तों एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है, जब टाइपिंग आपकी होगी तो दोस्तों इसमें आपका बैक स्पेस अलाउ नहीं होता है। जैसे मान लो कोई आपने लेटर लिखा एजुकेशन और गलती से दोस्तों आई की जगह पे आपने कुछ जे लिख दिया, मान लो इस तरह से लिख दिया JION, TI ने जे लिख दिया, ठीक है, JON। तो दोस्तों यहाँ पर आप इसको मिटा नहीं सकते हो फिर, यानी कि आपकी एक मिस्टेक जो आपकी काउंट हो जाएगी। और आपको पता होगा दोस्तों इसमें 5% जो मिस्टेक होती है वो आपकी छूट होती है 5% की, यानी 5% आपकी मिस्टेक हो सकती है। अगर उससे बाहर ज़्यादा मिस्टेक होंगी तो दोस्तों आपको बाहर कर दिया जाएगा टाइपिंग में। और टाइपिंग टेस्ट दोस्तों केवल आपका क्वालिफाई पेपर होता है, इसके कोई भी नंबर आपके ऐड नहीं होते हैं, ठीक है। और दोस्तों इस पर मैं एक वीडियो बनाया हुआ टाइपिंग टेस्ट पर, उसको आप जाकर देख सकते हो कि किस तरह से आपकी टाइपिंग होती है। फिर है दोस्तों आपका लेवल 6 की 2 पोस्ट हैं। एक तो है कॉमर्शियल अप्रेंटिस की, जो आपका दोस्तों इसमें आपका ना तो टाइपिंग टेस्ट होगा ना आपका कोई इसमें साइको टेस्ट होगा। फिर है दोस्तों आप स्टेशन मास्टर की पोस्ट है जो आपकी लेवल 6 की। इसमें दोस्तों आपका कंप्यूटर बेस्ड एप्टीट्यूड टेस्ट, यानी कि इसमें दोस्तों आपका साइको टेस्ट आपका होने वाला है इसमें। यानी कि दोस्तों यहाँ पर 2 पोस्ट ऐसी हैं आपकी जिसमें साइको टेस्ट होगा। एक तो लेवल 4 की है ट्रैफिक असिस्टेंट यानी TA, और एक आपकी है स्टेशन मास्टर की यानी कि SM। केवल 2 पोस्टर में आपका साइको टेस्ट होने वाला है। तो दोस्तों बच्चों को सवाल ये आ रहे हैं कि सर अब हम टाइपिंग जिन पोस्टों के लिए अप्लाई किया है कि टाइपिंग स्टार्ट करें या नहीं करें। तो दोस्तों आपसे एक चीज़ कहना चाहूँगा, अभी जो मेन फोकस है आपका CBT 2 एग्जाम पर होना चाहिए। और जहाँ दोस्तों बात टाइपिंग की है, अगर देखिए अगर आप इंग्लिश टाइपिंग करते हो तो दोस्तों मेरे हिसाब से मैं पहले बता सकूँ आपको 2.5 महीने आपके लिए सफिशेंट है। अगर आप एक एवरेज स्टूडेंट हो, अगर देखिए बिल्कुल कमजोर तो कुछ नहीं कर सकते, ठीक है। फिर तो चाहे 6 महीने सीख लो चाहे आप 1 साल सीख लो, फिर आपको नहीं आएगी। लेकिन अगर आप एवरेज हो
स्टूडेंट हो और कभी आपने टाइपिंग नहीं की है तो दोस्तों 2.5 महीने आपके लिए सफिशिएंट है, जिसमें कि 10 से लेकर 15 दिन तो लगेंगे आपको अपना जो कीबोर्ड होता है उस पर आपको अपना हाथ सेट करने में कि कौन सी उंगली आपकी कहाँ पर सेट होगी, कौन सी आपकी कहाँ पे होगी। ठीक है, ये दोस्तों आपको 10 से 15 दिन का समय लगेगा। और अगर डेली आप 2-2 घंटे प्रैक्टिस करोगे इसके बाद, तो इसके बाद 2 महीने आपके लिए पर्याप्त हैं। और दोस्तों इतना समय तो कम से कम आपको मिल ही जाएगा 2-2.5 महीने का, क्योंकि जब आपका एग्जाम होगा जैसे कि लेवल 5 का हो, लेवल 2 का हो, तो दोस्तों इसके बाद आपका क्या होगा, एग्जाम होने के बाद मैं आपसे कहना चाहता हूँ जिस दिन आपका एग्जाम हो उसी दिन से आप टाइपिंग अपनी स्टार्ट कर दो। एग्जाम के बाद कम से कम, अगर देखिए रेलवे बहुत जल्दी भी करेगा तो कम से कम 2 महीने में इसका रिजल्ट आपका जारी करेगा। ठीक है, और इसके रिजल्ट आने के बाद फिर कम से कम आपको 1 महीने का समय देगा टाइपिंग के लिए, तो यानी कि 3 महीने आपके पास हो गए। और 3 महीने अगर आपने 2-2 घंटे प्रैक्टिस कर ली तो बहुत आपकी सफिशिएंट इतना। ठीक है, इतने में आपकी टाइपिंग निकल जाएगी। और साथ दोस्तों बता दूँ जो आपका टाइपिंग टेस्ट होगा उसमें जितनी आपकी वैकेंसी होंगी उसके 8 गुना बच्चे आपके क्वालिफाई किए जाएंगे, क्योंकि दोस्तों बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जो टाइपिंग में आपके बाहर हो जाते हैं। ठीक है, 8 गुना बच्चे आपके टाइपिंग के लिए बुलाए जाएंगे और उसमें से 1 गुना आपका सेलेक्ट किया जाएगा। तो दोस्तों यही आपको जानकारी देनी थी। अगर दोस्तों कोई आपका सवाल हो तो नीचे कमेंट करके आप पूछ सकते हो। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग।